हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब। आशा करता हूँ आप सब अच्छे होंगे। मैं भी आप सबकी दुआ से अच्छा हूँ। आज मैं एक शो करने वाला हूँ आपको इंडक्शन सोल्डिंग आयरन, जो कि मैंने अपने हाथों से बनाया है और बहुत अच्छा है ये। इसकी हीटिंग भी बहुत अच्छी है और बहुत कॉम्पैक्ट है, छोटा है। इसमें 2 मॉसफेट और 4 रजिस्टर, 2 डायोड और एक हेनरी कॉइल और एक कोर यूज़ किया है मैंने। ये भी इंडक्टर है, इंडक्टर कॉइल का ही एक कोर यूज़ किया है। और लास्ट में जो सेकेंडरी वाइंडिंग जो है, जो हीटिंग वाला, वो एक राउंड है। और ये आप देख सकते हैं 6 राउंड करके है। बीच में एक सेंटर टेप है जो कि बहुत ही अच्छा है। और इसके जितने भी कंपोनेंट इसमें यूज़ किया है मैंने, जितने भी कंपोनेंट, वो सारे कंपोनेंट कंप्यूटर के पावर सप्लाई से निकाला है, एसएमपीएस से निकाला है मैंने सब कुछ। सिर्फ 2 मैंने मॉसफेट IR FZ44 एन चैनल का मैंने ख़रीदा है। बाकी जितनी भी चीज़ें इसमें यूज हुई हैं सब कुछ कबाड़े की हैं। हर चीज़ कबाड़े की। आइए इसको टेस्ट करके दिखाते हैं हम आपको कि ये काम करता है कि नहीं करता है। ये हम बैटरी कनेक्शन इसका कर दे रहे हैं। आप देख रहे हैं कि बैटरी कनेक्शन करते ही एलईडी ग्रो हो गया है। इसमें ग्रीन एलईडी है, एक ग्रीन एलईडी जो कि ग्रो हो रही है। ये जो येलो एलईडी है, सिस्टम को ऑन करने के बाद येलो एलईडी ग्रो होती है। इसके कंपोनेंट का जो भी डिटेल है मैं आपको डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा या अभी डायग्राम के थ्रू समझा दूंगा आप लोगों को। आइए इसको ऑन करके पहले एक बार चला के देखते हैं कि ये कैसा काम करता है। तो हम क्या करते हैं कि इसके इसके जो नोज़ल है, हीटिंग नोज़ल, इसमें थोड़ा सा पेस्ट लगा देते हैं हम लोग, ताकि अगर इसमें से हीट होगा तो स्मोक निकलेगा तो आपको पता लगेगा कि हाँ ये हीट हो रहा है। तो ये मैंने लगा दिया थोड़ा सा। और मैंने यहाँ पे सोल्डिंग ये भी रख दिया है। अब देखिए इसको ऑन करके चेक करते हैं। आइए आप लोग देख सकते हैं कि ये जो इसकी सोल्डिंग टिप है वो 4 सेकंड के अंदर अंदर बिल्कुल लाल हो जा रहा है। बहुत अच्छा है ये। और एक बार हम इस पे सोल्डिंग पिघला के भी देख लेते हैं कि सोल्डिंग पिघल रहा है कि नहीं। सोल्डिंग भी अच्छा खासा पिघल रहा है क्योंकि ये पूरा लाल हो जा रहा है। इसका एलिमेंट 12 वोल्ट से चल रहा है। ये इंडक्शन जो है ये 12 वोल्ट से चल रहा है, मात्र 12 वोल्ट से चल रहा है। आप देख सकते हैं कि इसका एलिमेंट कितना हीट हो जा रहा है, लाल हो जा रहा है पूरा। थैंक यू सो मच। मेरी वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और थोड़ा शेयर भी कीजिए, क्योंकि आप सबके लिए वीडियो बनाता हूं मैं और बहुत वीडियो बनाने में बहुत मेहनत लगती है। आप समझ सकते हैं कि आप लोगों के लिए वीडियो बनाने के लिए ये जितने भी कंपोनेंट इसमें यूज हुआ है इन सबको इकट्ठा करना, एक टाइम निकालना, बनाना और आप लोगों के साथ शेयर करना, ये भी अपने आप में एक बहुत कॉम्प्लिकेटेड काम है। और रही बात सर्किट डायग्राम की, तो सर्किट डायग्राम आप लोगों को मैं इसी वीडियो में प्रोवाइड करता हूँ।